वीडियो को पूरा देखना, एक फैक्ट दिखाता हूँ, इसमें कुछ लर्निंग भी मिलेगी। ये मुंबई की सिटी ट्रेन है, ये फर्स्ट क्लास कोच हैं, इसमें काफ़ी भीड़ दिख रही है और ये जो स्टेशन की भीड़ है इसी कोच में चढ़े जा रही है। दूसरा ये कोच देखना, ये भी फर्स्ट क्लास कोच हैं बट ये लेडीज़ कोच हैं। अभी रात के 11:30 बजे हैं। आप ही बताओ, इस कोच में एक आधी ये देखो साइंटिस्ट लोग दिख रहा है, बाकी पूरा कोच खाली पड़ा है। ऐसा क्यों? इसमें भीड़ क्यों नहीं है?